चित्रकूट का जलप्रपात का नजारा भी यहाँ पर देखने को मिलेगा। इस रंगारंग आतिशबाजी के बीच चित्रकूट का जलप्रपात देगा। कितना शानदार आतिशबाजी हुआ। बनाने वाली गलती रॉकेट मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम की विजय हुई और अभी जल प्रपात भी आपको दिखाई देगा। कितना सुंदर मनोरम दृश्य। चल गया, आतिशबाजी से जगमगा उठा है। जिस तरह से अयोध्या नगरी में खुशी का वातावरण, वही खुशी का वातावरण हमारे रायपुर शहर में जीत जाएगा भाई, जीत कांग्रेस के दौर में मार्च ट्रेन वाले खुश हो जाएंगे देख के आते भाई। खर्चा करता हूँ मैं फूट रहा है ना, हाँ हो गई भाई।
चालू करें। देखिए कि जिस तरह से मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के जन्म विजय के बाद अयोध्या नगरी जगमग हुई, वैसा ही दृश्य यहाँ पर दिखाई दे रहा है। हमारा सुंदर सा दृश्य, पूरा ये WRS का प्रांगण जगमग हुआ 3 GB का बन चुका है और यह नियाग्रा फॉल का मनमोहक दृश्य। आप सबको विजयदशमी की शुभकामनाएं। अधर्म पर धर्म की जीत हुई।